अगर आपके मोबाइल की आवाज़ अचानक से बिल्कुल बंद हो गई है, ना वीडियो चलते वक्त साउंड आ रहा है और ना ही रिंगटोन सुनाई दे रही है, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हो सकता हो आपके फ़ोन की कोई सेटिंग चेंज हो गई हो। इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी सिंपल सेटिंग बताऊंगा जिनकी मदद से आप मोबाइल की साउंड की आवाज़ को दोबारा चालू कर सकते हैं। लेकिन अगर आप मोबाइल के स्पीकर की आवाज़ पहले के तरीके वापस लाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको वीडियो लास्ट तक जरूर देखना होगा। अगर वीडियो आधा देखा या स्किप करिए तो आप नहीं समझ पाएंगे कैसे अपने मोबाइल स्पीकर की आवाज़ पहले के तरीके वापस ला सकते हैं। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे बेसिक चीज़ होती है वॉल्यूम। अगर आपने वॉल्यूम को अपने कम कर रखा है या लो कर दिया तो इससे भी आपके मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ नहीं आती है। तो साइड बटन प्रेस करके सबसे पहले आपको चेक करना होगा कि अपने मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ लो ना हो, क्योंकि अगर आपके मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ लो होगी तो इससे आपके मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ नहीं आएगी, न कॉल आएगी और ना रिंगटोन या म्यूज़िक आप प्ले करेंगे तो आवाज़ नहीं आएगी। तो उसके लिए आप यहाँ पर प्ले करेंगे, साइड वाला बटन प्रेस करके आप चेक कर सकते हैं कि आपकी रिंगटोन, मीडिया, नोटिफिकेशन सिस्टम, ये चारों चीज़ें फुल हो। जैसे देखते हैं इस तरीके से चारों चीज़ें आपके मोबाइल में फुल होना चाहिए। अब आते हैं नेक्स्ट सेटिंग पे। नीचे स्क्रॉल करेंगे और सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ मिलेगा नोटिफिकेशन का, उस पर क्लिक करेंगे। नोटिफिकेशन पे क्लिक करने के बाद अब आपको मिलेगा यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग। अगर आपके मोबाइल में ये सेटिंग ऑन होगी तो इससे मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ या कॉल वगैरह आपके मोबाइल पे आएगी और आपको नहीं पता चलेगी। इसीलिए डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग को ऑफ कर दीजिए। इस पर क्लिक करेंगे, सिंपली इसको ऑफ कर देंगे और फिर अपने यूट्यूब वीडियो प्ले करके या कोई इंस्टाग्राम पे रील स्क्रॉल करके देखें कि आपके मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ आ रही है या नहीं आ रही। अगर अभी भी नहीं आ रही तो आते हैं नेक्स्ट सेटिंग पे, बाहर आ जाएंगे। बाहर आने के बाद अब यहाँ नीचे स्क्रॉल करेंगे, आप सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ सर्च करेंगे मीडिया लिमिट। आप यहाँ पर सर्च करेंगे मीडिया लिमिट, जैसे कि दे सकते हैं। सर्च करते ही आपको ऊपर आ जाएगा मीडिया वॉल्यूम लिमिट, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये सेटिंग आपको दिख रही है। अगर ये सेटिंग आपके मोबाइल में ऑन है और वॉल्यूम आपकी लो पे सेट है तो इससे मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ नहीं आएगी। तो इसीलिए अगर आपके मोबाइल की स्पीकर की वॉल्यूम सेट है तो इससे भी आपके मोबाइल की आवाज़ नहीं आएगी। इसीलिए मीडिया वॉल्यूम लिमिट के बाद चेक कर लें कि आपकी मीडिया वॉल्यूम लिमिट लो तो नहीं है जिसकी वजह से आपके मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ नहीं आ रही, और सिंपली उसको ऑफ़ कर देंगे। ऐसे ऑफ़ कर सकते हैं, इस तरीके से ऑफ़ कर देंगे। ऑफ़ करने के बाद आप यूट्यूब वीडियो या इंस्टाग्राम रील एक बार स्क्रॉल करके देखें कि आपकी मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ आ रही है या नहीं आ रही। आपको हर सेटिंग के बाद चेक कर लेना है कि आपके मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ आ रही कि नहीं आ रही। अगर अभी भी नहीं आ रही तो आते हैं नेक्स्ट सेटिंग पे। एक चीज़ और को चेक करना, नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद ब्लूटूथ पे क्लिक करेंगे, प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद अब यहाँ पर आपकी डिवाइस खुल जाएगी। अब आपको यहाँ पर चेक करना हो कि आपके मोबाइल के ब्लूटूथ स्पीकर ऑन है या किसी एक्स्ट्रा डिवाइस से तो नहीं कनेक्ट है, यानी कि आपको पता भी ना हो और आपका ब्लूटूथ डिवाइस किससे कनेक्ट हो गया हो। इससे क्या होता है, जो आपके मोबाइल का साउंड है उसी का ट्रांसफर होता है। तो इसलिए सिंपली ऑफ कर दीजिए। यहाँ पर क्लिक करके इस तरीके से आप अपने ब्लूटूथ को ऑफ कर दीजिए। अगर आपका ब्लूटूथ पहले से ऑफ है तो आते हैं नेक्स्ट सेटिंग पे। सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करेंगे और नीचे स्क्रॉल करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं वॉल्यूम साउंड इफेक्ट, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप चेक कर लें कि आपका इक्वलाइजर चाहे नॉर्मल पे लगाओ। आप एक बार यहाँ पर नॉर्मल पे लगा के यूट्यूब वीडियो या इंस्टाग्राम रील स्क्रॉल करके प्ले करके देखें, हो सकता है आपके मोबाइल की आवाज़ आ जाए। अब आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहीं आपको मिलेगा अडोब सॉन्ग्स मिलेगा, उस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर ऊपर आपको मिलेगा अडोब सॉन्ग्स 4, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर चेक करना होगा कि आपकी ओनली मीडिया या ओनली कॉल साउंड पे ना लगाओ। इससे क्या होगा, जब आपकी ओनली कॉल पे साउंड पे लगाओगे तो सिर्फ कॉल की आवाज़ आएगी, मीडिया वॉल्यूम पे लगाओगे तो ओनली मीडिया वॉल्यूम आएगी। यहाँ पर आपको देख लेना है कि आपकी मीडिया एंड कॉल साउंड इस पर लगाओ। अब इसके बाद आपको यूट्यूब वीडियो प्ले करके देखना चाहिए कि आपके मोबाइल की आवाज़ आ रही है या नहीं आ रही। अगर अभी भी मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ आपकी वापस नहीं आई है तो आते हैं नेक्स्ट सेटिंग पे, जो सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर शुरू की अब तक जो सेटिंग मैंने बताई कोई भी सेटिंग आपके मोबाइल में काम नहीं करती तो ये लास्ट वाली सेटिंग 100% आपके मोबाइल में काम करेगी अगर कोई मोबाइल का सेटिंग का एरर होगा। तो चलिए बताते हैं कैसे आप ये सेटिंग कर सकते हैं। बाहर आ जाएंगे। अब इसके आप सेटिंग में जाएंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे और सेटिंग में क्लिक करेंगे। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ आपको मिलेगा जनरल मैनेजमेंट, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ मिलेगा रीसेट सेटिंग, इस पर क्लिक करेंगे। रीसेट सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ आपको मिलेगा एक ऑप्शन खुलेगा रीसेट, उस पर क्लिक करेंगे। लेकिन अगर ये आपको सेटिंग नहीं मिलती
तो आप सर्च करके भी ढूंढ सकते हैं। रीसेट सेटिंग सर्च करेंगे, सिंपली आपको मिल जाएगी। बाहर ऐसे आएंगे यहाँ पास और सर्च करेंगे रीसेट सेटिंग। देखते हैं, आप सर्च करेंगे रीसेट, सिंपली आपके यहाँ पास सेटिंग खुल जाएगी रीसेट सेटिंग। इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पास और भी ऑप्शन मिलेंगे, जैसे देख सकते हैं रीसेट सेटिंग और रीसेट नेटवर्क सेटिंग, यानी कि आपके मोबाइल में अगर नेटवर्क प्रॉब्लम है तो आप रीसेट नेटवर्क सेटिंग भी कर सकते हैं। साथ ही आपको वाईफाई एंड ब्लूटूथ एंड अदर नेटवर्क सेटिंग भी इसी में हो जाती है। नीचे आपको मिलता है फैक्ट्री डाटा रीसेट, लेकिन हमें ये नहीं करना, हमें ऊपर क्लिक करना है रीसेट सेटिंग पे। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पास आपको ऑप्शन मिलेगा सिक्योरिटी स्ट्रिंग, लैंग्वेज, अकाउंट, पर्सनल डाटा और स्ट्रिंग, यानी कि यहाँ पास आप बता रहा है कि कुछ आपकी सेटिंग जो है वो पूरी तरीके से डिलीट हो जाएगी, लेकिन आपको मोबाइल के डाटा वगैरह, फोटो या कंटेंट वगैरह या वीडियो वगैरह नहीं डिलीट होंगे, सिर्फ आपकी मोबाइल की कुछ सेटिंगें डिलीट होंगी। यानी आपकी जो मोबाइल की सेटिंग है वो पूरी तरीके से नहीं हो जाएगी, या आपने मोबाइल को अपने कस्टमाइज कर रखा है तो वो चीज़ डिलीट हो जाएगी और पूरी तरीके से आप जैसे नया मोबाइल लेते उसी तरीके से आपका मोबाइल हो जाएगा। यहाँ पर जैसे रीसेट सेटिंग उस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको जो पैटर्न लॉक आपके मोबाइल में या कोई पिन लॉक जो आपके मोबाइल में है वो यहाँ पर डालेंगे। आप डालने के बाद अब यहाँ पर ऑप्शन खुलेगा रीसेट का, रीसेट सेटिंग पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर देख सकते हैं रीसेट सेटिंग हो रही है। लेकिन आपको कुछ देर वेट करना है, आपको वॉल्यूम बटन या वॉल्यूम अप डाउन बटन कोई भी बटन आपको प्रेस नहीं करना है, सिंपली कुछ देर आपको वेट करना है। जब आपका मोबाइल ऑटोमेटिक खुद ही ऑन हो जाएगा। जब आपका मोबाइल ऑन होगा, यूट्यूब वीडियो या इंस्टाग्राम रील प्ले करके देखें कि आपके मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ आई है कि नहीं आई। अगर आपके मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ आ गई है तो कमेंट करके जरूर बताएं कि आपके मोबाइल में कौन सी सेटिंग काम की और किस सेटिंग से आपके मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ पहले तरीके वापस लाई। अगर अभी भी आपके मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ नहीं आई है तो हो सकता हो आपके मोबाइल में कोई प्रॉब्लम हो, तो सर्विस सेंटर जाके आप चेक करा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।